अब खत्म हो गया। लड्डू ने अनबॉक्सिंग कर ली किचन सेट की। अब हम लोग किचन बनाएंगे। ये चलो बनाते हैं। वो लेके आओ, वो लेके आओ यहाँ पे। नहीं, वो इसका बॉक्स लाओ, बॉक्स। हाँ यहाँ रखो। देखो इसमें बना हुआ है ना यहाँ पे। इसको हम लोग देख के बनाएंगे कैसे कैसे बनाए, ठीक है। चल अब आप क्या लेके आओगे, क्या लेके आओगे? गैस लेके आना। अभी देखते हैं बेटा।